हेलो गाइस, आई होप आप सब अपने घर में बहुत ही अच्छे होंगे। सो एज़ पर लाइक माय प्रॉमिसेस, सो मैं आपको प्रोडक्ट की नॉलेज दूंगी, राइट। सो सारे प्रोडक्ट्स वन बाय वन आपको एक्सप्लेन करूंगी और मैं बहुत शॉर्ट वीडियोस बनाती हूँ ताकि आप लोग ध्यान से चीज़ों को सुने, ठीक है, उसको समझें और उसको अपने डेली लाइफ में इम्प्लीमेंट करें। इसीलिए मैं वन प्रोडक्ट समझाती हूँ ताकि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ सके। क्योंकि अगर हम लोग ज़्यादा चीज़ें एक साथ पढ़ लेते हैं या करते हैं तो हमारा अटेंशन स्पैन बहुत कम होता है, तो हमें चीज़ें भूल जाती हैं, राइट। इसीलिए मैं एक एक प्रोडक्ट को लेके आपको प्रॉपरली समझाना चाहती हूँ, डिटेल वीडियो बना रही हूँ ताकि आपको प्रॉपरली चीज़ें समझ आ सकें, राइट। कौन कौन से प्रोडक्ट इस चीज़ में डले हुए हैं और उनके क्या बेनिफिट्स हैं, राइट। आज का जो मेरा जो यूट्यूब चैनल पे वीडियो बनाने का मकसद है वो ये है कि जैसे कि हमारी एज हो रही है, राइट, हमारे जॉइंट हैं वो भी कमज़ोर होते जा रही हैं डे बाय डे, राइट। जैसे कि आपको पता ही है कि एयर भी पॉल्यूटेड है, सॉइल भी पॉल्यूटेड है, जो हम फूड कंज्यूम कर रहे हैं वो भी पॉल्यूटेड है, ठीक है, हम पानी पी रहे हैं वो भी पॉल्यूटेड है, राइट। हर चीज़ पॉल्यूटेड है, ट्रैफिक ज़्यादा बढ़ गया है, पॉपुलेशन भी अनकंट्रोल्ड है इंडिया की। बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि हमारी हेल्थ को बैडली इम्पेक्ट कर रहे हैं, जिसके कारण हमें डिफरेंट काइंड ऑफ बीमारियां लग रही हैं दिन पर दिन। इसीलिए मैंने आपको ये वीडियो बनाने का मेरा यही मकसद है कि आपको मैं प्रॉपर गाइडेंस दे सकूं ताकि आप वो गाइडेंस फॉलो करके अपनी लाइफ को बेटर बना सके, राइट। आज का जो मेरा प्रोडक्ट है वो है जॉइंट केयर कॉम्बो, राइट। जॉइंट केयर कॉम्बो जो मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रही हूँ उसमें है 3 चीज़ें आती हैं। उसमें एक आता है फॉरएवर फ्रीडम एलोवेरा जेल, सेकंड आता है आर्टिक सी, थर्ड आता है हीट लोशन। ये तीनों प्रोडक्ट्स को मिला के हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करेंगे और हमारी जॉइंट हेल्थ अच्छी हो जाएगी इन सप्लीमेंट्स के हेल्प से। तो हमें और क्या चाहिए, जैसे कि एज फैक्टर में जॉइंट प्रॉब्लम्स तो नॉर्मल रहती हैं। सर्दियों में क्या होता है, जो जिनकी एज बढ़ती जा रही है उनको जॉइंट में स्टिफनेस रहती है या उनके घुटने आपस में रगड़ते हैं, राइट। उनको बहुत ज़्यादा पेन होती है, ठीक है, स्टिफनेस होती है, जिसके कारण वो बेचारे सो भी नहीं पाते, राइट। उनके लिए ये सप्लीमेंट्स अच्छे हैं और वो ये कॉम्बिनेशन ले सकते हैं और अपनी डेली लाइफ में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं फॉर द बेटर बोन हेल्थ, राइट। क्योंकि लाइक आपको पता ही है कि हमारे लिए स्लीप भी ज़रूरी है, हमारे जॉइंट्स भी ज़रूरी हैं, ठीक है, और हमें ऐसा अच्छा सोर्स मिल नहीं रहा जिससे हम अपनी जॉइंट्स को बेटर टेक केयर कर सकें, राइट। इसीलिए ये सप्लीमेंट्स हैं, आप अपनी डेली लाइफ में इसको इम्प्लीमेंट करो, ठीक है। ताकि आपकी जो बोन हेल्थ है वो बहुत अच्छी रह सके, राइट। सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस गाइस, आई हैव अ स्मॉल बेबी। वो मैंने अपनी मदर इन लॉ को पकड़ाया हुआ है उसको, तो इसलिए फिर वो उन्होंने भी वॉक पे जाना है, तो इसीलिए लाइक उन्होंने मुझे हैंड ओवर करना था बेबी। इसलिए मैं जल्दी जल्दी वीडियो फिनिश करती हूँ और आपको वेल एक्सप्लेन करती हूँ कि लाइक कौन कौन सी चीज़ें इसमें डली हुई हैं, जो भी ये सप्लीमेंट्स की नॉलेज मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, राइट। पहला जो प्रोडक्ट इसमें है वो है फॉरएवर फ्रीडम, राइट, दैट इज़ एलोवेरा जेल। एलोवेरा जेल के अंदर क्या क्या है, इसके अंदर है ग्लूकोजामाइन। ग्लूकोजामाइन क्या होता है, ये हमारी बॉडी में कार्टिलेज प्रोड्यूस करता है, राइट। जो कार्टिलेजेस होते हैं वो हमारी बोन हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। ये कार्टिलेज अगर हेल्दी रहते हैं, ठीक है, हमारी फिर वो जो रगड़ की प्रॉब्लम आती है ना, घुटने आपस में रगड़ाते हैं, रब होते हैं, तो पेन होती है उससे, तो वो रिड्यूस करता है ये, ठीक है। ये एज अ कुशन काम करता है जॉइंट्स के अंदर, राइट। कार्टिलेजेस होने बहुत ज़रूरी है। ग्लूकोजामाइन इसके अंदर डला हुआ है जो कि कार्टिलेज बनाने में हेल्प करता है। वो कार्टिलेजेस क्या करते हैं, हम कुशन का काम करते हैं, जॉइंट्स के अंदर जो रगड़ आती है, ठीक है, वो कम रिड्यूस हो जाती है क्योंकि वहाँ कार्टिलेजेस बनने शुरू हो जाते हैं, राइट। ये इसके अंदर डला हुआ है ग्लूकोजामाइन, ठीक है। सेकंड इसके अंदर डला है कॉन्ड्रोटिन। कॉन्ड्रोटिन जो डला हुआ है उसके अंदर क्या है, वो सल्फेट, इट्स अ टाइप ऑफ सल्फेट जो कि हमारे कार्टिलेजेस के अंदर फाउंड होता है। वो कार्टिलेज के अंदर सल्फेट होता है, ठीक है, कार्टिलेजेस के अंदर सल्फेट होता है, तो वो हमें कॉन्ड्रोटिन से मिलता है, वो भी इसके अंदर डला होता है, राइट। ये साइंटिफिक वर्ड है, आपको नहीं समझ आएंगे, इसीलिए मैं आपको हिंदी में एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि आपको प्रॉपर्ली चीज़ें समझ आ सकें, राइट।
सो एक ये चीज़ डली होती है। उसके बाद 90% ऑफ एलोवेरा जेल डला हुआ है इसके अंदर, ठीक है। एलोवेरा जेल के बारे में भी आपको पता ही है कि इसका जो बारबाडेंस मिलर करके एलोवेरा प्लांट होता है, जिससे जेल को एक्सट्रैक्ट करके ये बनाई जाती है, राइट। सो वो भी लाइक आपको पता ही है कि जो एलोवेरा जेल है वो इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं। ये बेस्ट एलोवेरा डालते हैं, ठीक है। इन्होंने पेटेंट कराया हुआ है, कोई भी उस एलोवेरा को नहीं यूज़ कर सकता, राइट। इन्होंने पेटेंट कराया हुआ है, जो भी एलोवेरा जेल ये यूज़ करते हैं, एलोवेरा प्लांट से एलोवेरा जेल लेके बनाते हैं, तो वो भी इन्होंने बनाया हुआ है, राइट। सो ये था। इसके अंदर 90% ऑफ एलोवेरा जेल डली हुई है, ठीक है। इसके अंदर ऑरेंज फ्लेवर दिया हुआ है उन्होंने, एंड इसके अंदर उन्होंने टोकोफेरॉल डाला है। टोकोफेरॉल क्या होता है, दिस इज साइंटिफिक वर्ड बेसिकली। इसके अंदर मतलब विटामिन ई डला हुआ है, ठीक है। विटामिन ई आपको पता ही है विटामिन ई के बेनिफिट्स क्या क्या होते हैं हमारी डेली लिविंग में, राइट। सो विटामिन ई इसके अंदर डला हुआ है हाई अमाउंट में, ताकि हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रहे, हमारी जॉइंट हेल्दी रहे, ठीक है। और एज अ एंटीऑक्सीडेंट्स काम करे हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमारी रिक्वायरमेंट के लिए बहुत ज़्यादा जॉइंट हेल्थ के लिए ज़रूरी होती हैं। सो ये सारी चीज़ें डली हुई हैं एलोवेरा जेल के अंदर, राइट। सो जो कि हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट है। सो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं अपना सेकेंड प्रोडक्ट, वो है आर्टिक सी। आर्टिक सी जो है वो बेसिकली इन्होंने कैसे बनाया है, इन्होंने मछलियों के अंदर से जो ओमेगा 3 है उसको एक्सट्रैक्ट किया है, ठीक है, फ़िश के अंदर से, राइट। उसके बाद वो फ़िश को लाइक किल नहीं करते, सिर्फ वो उसके अंदर से प्रोडक्ट निकालते हैं जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए अच्छा होता है, और उसको एज अ मेडिसिन यूज़ करते हैं टू हील जॉइंट्स, राइट। सो ये किल नहीं करते फ़िश को, सो ये नॉन वेज नहीं है, इट्स अ प्योर वेजिटेरियन। सो वेजिटेरियन तरीके से बना हुआ है, तो आप लोग इसको डेली लाइफ में एज अ सप्लीमेंट ले सकते हैं, ठीक है। सो वेजिटेरियन जो लोग हैं वो इसको सप्लीमेंट को ले सकते हैं। इसीलिए मैं ये एक्सप्लेन करना चाहती थी आपको डिटेल में, ताकि आप लोगों को ये ना लगे कि मछलियों को मार के उसके अंदर से लाइक ये एक्सट्रैक्ट किया है, ऐसा नहीं है, ठीक है। मछलियों को पकड़ते हैं, ठीक है। आर्टिक मतलब जहाँ पे बर्फ़ वगैरह होती है, बर्फीले पहाड़ होते हैं, सो वहाँ से वो फ़िश को पकड़ के उसके अंदर से एक्सट्रैक्ट करते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। फिर ओमेगा 3 बनाते हैं, फिर उसको कैप्सूल्स में डाल के वो हमारे तक पहुँचाते हैं, राइट। सो ये है इसका बनाने का तरीका। सो वेजिटेरियन पीपल कैन ऑल्सो यूज़ इट, राइट। सो बाकी इसके अंदर EPA डला होता है, DHA डला होता है, ये दोनों एसिड्स हैं, ठीक है। सो ये हमें फ़िश के अंदर मिलते हैं, ठीक है। सो ये फ़िश से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, राइट। और हम इसके अंदर ऑलिव ऑयल भी डालते हैं, लेमन ऑयल भी डालते हैं, ताकि जो इसके अंदर इसको हम गर्मियों में भी यूज़ कर सकते हैं, सर्दियों में भी यूज़ कर सकते हैं। जो इसकी तसीर होती है ना वो नॉर्मल रखने के लिए, ताकि ये गर्मियों में साइड इफ़ेक्ट ना करे, ठीक है। सो इसीलिए आप इसको गर्मियों में भी कंज्यूम कर सकते हैं, सर्दियों में भी कंज्यूम कर सकते हैं फॉर योर बेटर जॉइंट हेल्थ, राइट। सो ये भी मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहती थी इसके अंदर एक 1 पॉइंट, राइट। सो उसके बाद आता है एलो हीट लोशन। एलो हीट लोशन के अंदर क्या होता है, इसके अंदर एलोवेरा जेल डाली जाती है, मेंथॉल डाला जाता है, कैरमोइल ऑयल डाला जाता है, सेसमे सीड ऑयल डाला जाता है, एस्कॉर्बिक एसिड डाला जाता है। ये सारी चीज़ें डाल के एक हीट लोशन बनता है, एलो हीट लोशन, राइट। जो कि हम अपनी डेली लाइफ में इसको जॉइंट्स के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, ताकि हमें पेन ना हो, स्टिफनेस ना हो, ठीक है। सो आपको पता ही है कि जॉइंट पेन कितनी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होती है, बहुत ज़्यादा पेन होती है, इंसान सो भी नहीं सकता रात को प्रॉपरली। सो ये हीट लोशन अप्लाई करने के बाद आपको प्रॉपरली नींद आ जाएगी, ठीक है। और इसके बहुत ज़्यादा बेस्ट इफ़ेक्ट्स ये हैं कि ये आपको लाइक आपकी पेन को कंट्रोल करेगा, एंड प्लस आपको एक अच्छी स्लीप देगा, राइट। सो ये इसके बेनिफिट्स हैं। सो इसके अंदर भी मैं आपको एलोवेरा जेल के बारे में आपको बता चुकी हूँ कि बारबाडेंस मिलर एलोवेरा प्लांट है, जिसकी जेल निकाल के ये लोग बनाते हैं, राइट। सो मेंथॉल क्या है, इसके अंदर एक पेपरमेंट ऑयल्स टाइप होते हैं, मिंट ऑयल होते हैं, जो कि वहाँ से एक्सट्रैक्ट करके इसके अंदर डाला जाता है, ताकि कूलिंग इफेक्ट दे सके, राइट। जब हम कोई भी लोशन अप्लाई करते हैं तो हम एकदम से ठंडा ठंडा फील होता है ना, तो वो ठंडा ठंडा जो फील होता है ना, वो कूलिंग इफेक्ट डाला होता है, मेंथॉल डाला होता है बेसिकली, राइट। सो उसके बाद कैरामोइल ऑयल है, ये बेसिकली पाम ट्री से निकाला जाता है, और पाम ट्री से निकाल के इसके अंदर डालते हैं फॉर द बेस्ट कार्टिलेजेस
जो हैं, ताकि अच्छे से बन सकें, ठीक है, उनको प्रॉपर ग्रीसिंग हो सके उनकी, ठीक है। सो इसीलिए ये डाला जाता है इसमें, राइट। सेसमे सीड्स ऑयल आपको पता ही है, सेसमे लाइक हमारे जो ब्लैक सेसमे सीड्स होते हैं और वाइट सेसमे सीड्स होते हैं, उसको ऑयल एक्सट्रैक्ट करके भी डाला जाता है उसके अंदर, उसके भी बहुत बेस्ट इफेक्ट्स होते हैं। एस्कॉर्बिक एसिड, हाई अमाउंट ऑफ विटामिन सी। एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी रिच होता है, एंटीऑक्सीडेंट, इम्यूनिटी बूस्टर है, ठीक है, हमारी स्ट्रेस रिड्यूस करता है, हमारी ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें डल के ये प्रोडक्ट्स तैयार हुए हैं, ठीक है। सो आप इन सप्लीमेंट्स को लेके अपनी जॉइंट की अच्छे से केयर कर सकते हैं। जिनको पेन है, जिनको स्टिफनेस है, जिनको लग रहा है उनके घुटने ख़राब हो रहे हैं, तो उनको ये सप्लीमेंट्स लेने शुरू कर देने चाहिए, ताकि वो अपनी जॉइंट का प्रॉपरली ख्याल रख सकें। अपनी जॉइंट को केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज हमारे जो सारी चीज़ें हैं वो पोल्यूटेड हो चुकी हैं, तो उस कारण से हम लोगों को अपने सप्लीमेंट्स ऐड करने पड़ेंगे ताकि हमारी हेल्थ है वो अच्छी रहे, राइट। सो बाकी ये आपको मैंने पूरा वेल एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। अगर किसी को नहीं भी समझ लगता, आप मुझे नीचे कमेंट में मैसेज करके बता सकते हैं कि अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ आई है, राइट। सो बेसिकली जो भी ये फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स कंपनी है, ये जो प्रोडक्ट बनाती है वो साइंटिस्ट इम्प्रूव्ड है, राइट। सो जो मैंने आर्टिक सी बताया था, उसके जो डॉक्टर नेम है जॉकी बूटो, ये साइंटिस्ट है जिन्होंने इसको टेस्ट करके एक आर्टिक सी बनाया है, राइट। सो ऐसा कोई भी प्रोडक्ट नहीं है कि ये आपको लगता है कि कोई भी XYZ पर्सन बना रहा है, बट वो साइंटिफिकली अप्रूव्ड होते हैं तब वो मार्केट में आते हैं, राइट। सो उनके बेनिफिट्स अगर आप लेना चाहते हो आप ले सकते हो। अगर किसी को फर्दर डिटेल्स जाननी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में, ताकि आपको मैं वेल एक्सप्लेन कर सकूँ चीज़ों को, राइट। सो अगर किसी को ऑर्डर प्लेस करना होगा प्लीज़ आप मुझे कॉन्टैक्ट करिए, ताकि मैं आपका ऑर्डर प्लेस कर सकूँ। और आप अपने घुटनों का ख्याल रखिए, बिकॉज एज अ एज फैक्टर होता है, तो ये हमारी नॉर्मल प्रॉब्लम्स होती हैं ओल्ड एज की, राइट। सो हमें अपने घुटनों का ख्याल रखना पड़ेगा, हमें जॉइंट्स का ख्याल रखना ही पड़ेगा, अपने बोन्स को हेल्दी रखना पड़ेगा, ताकि एक हम अच्छा लाइक ओल्ड एज इंजॉय कर सकें, राइट। बिकॉज आई नो कि ओल्ड एज फैक्टर ऐसा है कि कई बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, हेल्थ इशू, किसी को बीपी की प्रॉब्लम है, किसी को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, किसी को जॉइंट्स की प्रॉब्लम है, किसी को आई की प्रॉब्लम है, राइट। सो मल्टीपल प्रॉब्लम्स हो जाती हैं विद एज फैक्टर। सो अगर हम अच्छे सप्लीमेंट्स अपनी लाइफ में इंक्लूड करेंगे तो उसके हमें बेनिफिट्स मिलेंगे और हम इन प्रॉब्लम्स से बच सकते हैं, राइट। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है आप और लोगों के साथ भी शेयर करो, ताकि उनको भी अवेयरनेस क्रिएट हो। मेरा वीडियोज़ का बनाने का यही मकसद होता है कि मैं अवेयरनेस क्रिएट कर सकूँ, राइट। क्योंकि हमें अपने घुटनों को अच्छे से मतलब अच्छा ख्याल रखें और एक हेल्दी लाइफ इंजॉय कर सकें, राइट। सो आई होप आपको अच्छा लगा होगा मेरा मैसेज। बाय बाय, टेक केयर।